एसोसिएशन माय नेम इज निशान दोस्तों मेरे चैनल पे कुछ गिवेस वाले जानवर से फटकार का प्लीज का उसको पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर देना और गिवेस का वीडियो का लिंक पाइप में नहीं में मिल जाएगा। और दोस्तों फिलहाल आप लोग ये जो बीगल का पपी दिख रही है ये मुंबई में अवेलेबल है। ऑलमोस्ट 5 डेज का पपी है, मेल पपी है एंड विथ कैसे पेपर एंड माइक्रोचिप के साथ आएगा। मतलब इसका जो पेरेंटल डिटेल्स है सारा आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और ये इसका फादर इंपोर्ट लाइन का था, मतलब अभी भी है, जिंदा है, इंपोर्ट लाइन का है। सो दिस इज़ ए वेरी गुड क्वालिटी और गुड हेल्थ वाला पपी। सो इफ एनीबडी रिक्वायर्ड दिस काइंड ऑफ पपी देन सेल अस नंबर ऑन स्क्रीन। आप लोग जैसे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा प्योर कलर में है, प्योर ब्रीड है और फुल मार्किंग वाला पपी है ये।